हज़रात अस्सलामु अलैकुम। देखिए मेरा बच्चा देखने लगा है। पहले से बहुत अच्छा है, बेटर है पहले से। वहाँ चला रहा, देख रहा है, थोड़ा थोड़ा पहचान भी रहा है। आप लोगों से दुआ की दरख्वास्त है, आप लोग कुछ मत कीजिए, दुआ बस कीजिए, इतना ही आपसे मेहरबानी है। बहुत सारे मशीनें लगी थी, वो सब निकल चुकी हैं और एक ही दो लगी हुई है, ऑक्सीजन की और हीटर की। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।